All right. So, before we open the house for media interaction, yahan pe mere paas kuch sawal hai, and we'll start with Pooja Ayushman Khurana. Ayush, congratulations, first of all. Thank you, Nitin. Jo national award-winning actor, zordar thaliya banti hai. You know, we all know the way he started, it was like very, he's always been very grounded. I know him tab se ab tak, and it's amazing. The journey has been amazing. Humne jo dekhi, what do you have to say? Nitin, it's been a very long and fruitful journey, of course. Aur radio se shuru kiya tha. Ab, of course, ab television, phir film. And National Award is part of the bucket list of every actor. Jab Mumbai aate hain, aap sochte hain ki ab Rashtriya Puraskar se kab sammanit kiya jayega. Lekin jab aap nahi soch rahe hote, tabhi aapko mil jata hai. मुझे पहली फिल्म से यकीन था कि शायद विकी डोनर मिल जाए, वो वहाँ पे अनु कपूर को मिल गया, वो भी हमारी फिल्म है अभी. लेकिन लेकिन ऑफ कोर्स विद अंधाधुन यू डोंट आफ्टर दैट यू डोंट डू फिल्म्स विद दैट एजेंडा कि आपको अवार्ड्स के लिए फिल्म करनी है. आप बस ऑनेस्टली ईमानदारी से फिल्म करते हैं और आपको मिल जाता है. So yeah, I'm blessed that I have been working with great directors. The kind of scripts you choose, you know, वो बड़ी हटके होती हैं. वो scripts आती हैं या आप जाते हो वो नहीं पता. लेकिन इस आवाज में, उस आवाज में, इस रूप में, उस रूप में, you've been, you know, killing it. What do you have to say इस मेहनत के बारे में? मुझे लगता है वो दोनों एक जगह आके मिल जाते हैं. मैं कभी script के पास जाता हूँ, कभी script मेरे पास आती है. जब मैंने ये वाली script पढ़ी थी, सुनी थी, तो मुझे रहा नहीं जा रहा था कि मैं next day call कर दूँ कि किसी और के पास script ना चली जाए. तो मैं रुचिका को call किया था मैंने. And I was like, yeah, this is a blockbuster. I want to do this. क्योंकि मैंने बोला ये मेरे लिए काफी commercial है. तो कहती that's not a bad thing. Of course, of course, I'll want to just trade in the different territory altogether. Right, right. And this is right up there. So was really excited. And Raj ki narration kamal ki thi. It's too good, yeah. Hana, congratulations. No, he cons it. His narrations are cons. Let me tell you. Achha. He had narrated it completely differently. And I'm like, ek second script do to zara, do to. Then I'm like, what? So आप ही से पूछ लेता हूँ मैं, who was the bigger diva on the sets, like you or him slash her? Come on, I think I'm going to break myths. We can break myths, right? We girls are not divas. I'm telling you that very clearly. He was definitely the diva on set because his lehenga, his sari, his makeup, his hair, his nathni, like you can see in the film, took so much time that he came on set and he said, "How do you girls do it for 2 hours?" And I said, "That is normal for us. Now you're realizing how difficult it is." And didn't you have to wear heels? No, we saved that little bit. Yeah. And he actually asked me, he said, "ये घाघरे में इसे लचक के साथ कैसे चलते हो?" तो मैंने कहा, "आ जाओ, tutorials करते हैं." तो of course गाने से पहले से चलना था, तो फिर उन्होंने सिखाया मुझे. सब सिखाया. नुसरत ने. But yeah, यार बहुत मेहनत लगती है. I think लड़कियां जो होती हैं, they are far better sex than, far better gender than males for sure. मैं मानता हूँ. इतनी मेहनत तो यार 2-3 घंटे 3 लड़कियां तैयार करने में लगती थी मुझे. तो साड़ी पहनना आसान नहीं है. राइट. बिल्कुल नहीं है, दिख रहा है. और जो आपने लटके झटके मारे वो भी आसान नहीं है यार. लोगों के दिल हिल रहे हैं यहाँ पे. एकता जी, दिस वन्स फॉर यू, प्लीज टेल अस, यू नो, फ्रॉम द राइट फ्रॉम द बिगिनिंग यू डन दैट, कि फिल्म्स अलग हों, हटके हों, और द प्रमोशन का तरीका हटके हो. यू हैव मास्टर्ड द आर्ट, राइट? नहीं, मैं कुछ और बात नहीं. मास्टर्ड द आर्ट. Thank God I wasn't there. Okay, so please tell us ki isme what made you think ki bhaiya Ayushmani hai meri dream girl? Honestly, Ayushman nahi hai meri dream girl. but Ayushman, when we heard the script, I heard it from Raj, and of course I was on the floor, and Ruchika and I had this conversation. Who? I said, you know, you need only one actor. I think you can do this kind of voice modulation. Yes. Who will work that hard? And I didn't even know Ayushman well. Both of us have not even, like, we had not even met. We met one very weird way earlier, and I'm not going to discuss that. But I was so sure. I told her, just do me a favor. That man bets on scripts. I said he will not see how big the director is. Uska resume kya hai? Usne kitni 50 filmen ki hai? Wo script padega. She said, are you sure? I said, I'm telling you. And he will find in himself the ability, and it takes a lot to be a woman. A really, really talented man to be a woman. Oh, super. We are ready for another blockbuster with this dream girl, ladies and gentlemen. Aur jinke sapno mein ye aayi hogi sabse zyada pehli baar aur baar baar lagatar, Raj Chandelia, zordar taaliyan for this dhamakedar debut. Raj bhai, please tell us, kitni baar aapne उन दिनों में, इन दिनों में लोगों को फोन लगाए हैं ऐसे, रात को मुझसे बात करोगी? How many times have you done this? नहीं, मैंने लगाया, मुझे आए लोगों के फोन. हाँ, बहुत फोन आते हैं मुझे. हाँ, लोग, मैं भी बात करता हूँ लोगों से, और कई दफा मैंने देखा भी है लोग लड़की के बाद में बात करके लोगों को बेवकूफ बनाते हैं बहुत. मैंने नहीं किया, हालांकि वो सब चीजें
लेकिन ऐसा हुआ है, ऐसा देखा है, और ये ऐसा कुछ नहीं है कि हम पहली दफा कर रहे हैं इस किस्म का, लेकिन लोगों में होता है. आप फेसबुक ट्विटर अगर पे जाके देखें, लोग चैट करते हैं एंजल प्रिया बन के, एंजल पूजा बन के कर लेते हैं. तो वो ये वो पूजा और प्रिया यही है, बट विजुअली जो आपको नजर आएगी फिल्म में. तो ऐसा है कि इनके लिए तो मैं जब मैं हम लोग फिल्म लिख रहे थे, हमारी पूरी कोर टीम के लिए बरसात तालियां बजा दें लोग, निर्माण, निकेत, संकेत, ऑफ कोर्स अक्षत एंड एवरीबॉडी. तो पहली बार जब हमने ये जब लिखा तो जहन में सिर्फ और सिर्फ आयुष्मान खुराना ही थे कि इनके साथ ही करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे, और अब कर ली. तो दैट्स द थिंग. एंजल प्रिया मैंने कुछ नहीं बनाया इंस्टाग्राम पे, मैंने तो आपको नया नाम दिया आयुषी, मन्यू आयुषी. सर मत करो. तो ऑफ कोर्स यू नो वी हैड अ ग्रेट टाइम, और बहुत अच्छी तरीके से हम आयुष्मान, नुसरत और बाकी जितने कैरेक्टर्स हैं सब लोगों ने बहुत अच्छा काम किया, एंड आई होप यू विल लव इट. सो वाज इट लाइक डिफिकल्ट कन्विंसिंग एकता जी एंड टीम फॉर द मूवी, और वाज इट लाइक नहीं यार ये तो करना ही है और कर ही डालते हैं? सी मुझे ऐसा लगता है कि इन्होंने इतने 25 साल से इंडस्ट्री में हैं, और एक बार बालाजी टेलीफिल्म्स के 25 साल हुए हैं, उसके जोरदार तालियां बजा दें एक बार आप लोग. और मुझे हमेशा से ये लगता था कि बालाजी के साथ एक ऐसी फिल्म, क्योंकि बालाजी के मैं सीरियल्स देखता आया था तो उसमें सिर्फ आंसू ही आंसू नजर आए थे मुझे. तो मुझे ऐसा लगता है कि ऐसी एक ऐसी प्रोड्यूसर को मैं एक फिल्म सुनाने जा रहा हूँ जिन्होंने शायद कभी हंसी वसी वाली से अपने और बालाजी देखा है. हाय हाय. तो हमेशा मैं जब उनको सुनाने गया तो हमेशा से मुझे ये था कि रुचिका को जब मैंने पहली दफ़ा ये बताया कॉन्सेप्ट, और उसके बाद उन्होंने कहा कि एकता जी के साथ नरेशन है आपकी, मैंने बोला ठीक है कर लेते हैं. और एकता जी की इमेज मेरे जहन में ऐसी थी कि तलवार लेके आएंगे अभी और बोलेंगे हाँ बताओ क्या है बोलो. लेकिन नहीं, मैं जितने भी प्रोड्यूसर से मिला हूँ उसमें सबसे ज़्यादा स्वीट, हम्बल और नए टैलेंट को यू नो आगे बढ़ाने वाली एकता कपूर है. तो इनके लिए जोरदार तालियां. और उसके बाद उन्होंने स्क्रिप्ट सुनी और इमीडिएटली उन्होंने बोला कि यस आई एम प्रोड्यूसिंग दिस फिल्म. वन वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट अबाउट दिस फिल्म इज दैट इट्स नॉट अबाउट सेक्सुअल कॉलिंग, इट्स अबाउट मेकिंग अदर पीपल फील गुड. वी लिव इन अ वर्ल्ड, हम जिस दुनिया में रहते हैं रोज लोग हमें नीचा दिखाते हैं, चाहे काम पे हो, बॉस हो, कभी कभी वाइफ हो, कभी कभी हस्बैंड हो, योर फैमिली विदाउट नोइंग गैस लाइट्स यू सो मच एंड यू योरसेल्फ लूज योरसेल्फ एंड समटाइम्स जस्ट टेलिंग योर प्रॉब्लम टू अ स्ट्रेंजर और हियरिंग दैट यू नो यू आर सो स्वीट, व्हाई डोंट यू टेक अ मिनट एंड रिलैक्स, कैन मेक सो मच ऑफ अ डिफरेंस टू एनी सेक्स. ग्रेट सर, एनी स्पेशल कमेंट्स? हमारे वी हैव सीन हिम लाइक इस एक बार, हजार बार, कई बार आग लगाते हुए, द वन द ओनली मनजोत सिंह, लेडीज एंड जेंटलमैन, जोरदार तालियां हो जाए. कम ऑन, वो कितने है मुंडा, कितने है का मुंडा? अच्छा जी, बल्ले जी. Abhishek Banerjee, ladies and gentlemen, he's a very, very talented actor. Give it up for Abhishek Banerjee. Wow. And bhai, Haryana ka Justin Bieber bhi hai yahan. Raj Bhansali ke liye jordar taali ho jaye. Come on, give it up for Raj Bhansali. Welcome, welcome, welcome. Manjot, I'll start with you. Abhishek, you take this. Mujhe bolo, ye kya apne best friend ko aisa peete khate samay lehenga pehenne ki advice de rahe ho? Kya ye? Matlab, you'll achha lagega lehenge mein. यार मेरा भाई बेचारा कंफ्यूज है कि वो दूल्हा बने या दुल्हन बने, तो इतने वो अब पूजा बनी हुई है, तो मैंने कहा लहंगे में भी कहर लगेगा तो यार, तो इसमें गलत क्या है? गलत क्या है, भाई भी बोल रहे हो और लहंगा भी पहना रहे हो सर. खैर जो भी हो अच्छा है. यहाँ पे हाउ वाज इट बीइंग अ पार्ट ऑफ दिस अमेजिंग कास्ट, एंड राज साहब का डेब्यू है, इट्स मैडनेस यार जो अभी हमने स्क्रीन पे देखा. आपने मैडनेस तो देख ली, आपने इनका ह्यूमर भी देख ही लिया, कितना अमेजिंग है. तो पूरी फिल्म में जो डायलॉग्स हैं, जो पंचेज हैं, जो सब इन्होंने लिखे हैं और बहुत ही बेहतरीन लिखे हैं, आई होप आप सबको बहुत मजा आने वाला है फिल्म में. And I'll come to you. I have a question for you also, Ruchika. I'll come to you. But before that, ये हरियाणे का जस्टिन बीबर से बात करेंगे. What do you have to say? Finally, do you get like पूजा मिलती है या? वो तो पता नहीं, अभी मैं बता पाऊँगा कि नहीं. But I think once you guys see the film, hopefully you'll get to know किसको मिलती है. Right. You know,
उनके साथ ऐसा एंट्री करना फिल्म के अंदर, ड्रीम गर्ल का हिस्सा बनना, हाउ वाज इट फॉर यू? जैसे कि टाइटल है ड्रीम गर्ल, इट वाज माय ड्रीम टू बी इन सच अ बिग फिल्म आल्सो. तो आई एम रियली थैंकफुल टू एकता मैम एंड इवन राज सर एंड द एंटायर बालाजी प्रोडक्शन हाउस एंड द पीपल एसोसिएटेड विद द फिल्म. एंड आई मीन व्हाट एल्स कैन आई से, इट्स रियली एन ऑनर टू बी हियर. All I can say is ki this is looking fantabulous on the big screen, and it's such an honor for each and everyone to be a part of this amazing project. I'm sure I'll go to Abhishek, what do you have to say? You know, isse pehle bhi we've seen you, you were part of this blockbuster, abhi ye to this is going to go like ek alag level pe, I'm sure. Amen. Hai na? So what do you have to say being a part of this film? I think I had a lot of fun. Wahi matlab shooting ke time mein bahut maza aaya. राज सर खुद जब सुनाते थे नरेशन के टाइम पर, जो उनकी जब टाइमिंग होती थी, मुझे लगता था कि वो टाइमिंग मैच कर पाएंगे हम एक्टर्स, क्योंकि ही इज एक्चुअली हिज टाइमिंग इज वंडरफुल. या और बस आई मीन वी ऑल हैड अ लॉट ऑफ फन. एंड इन रियल लाइफ व्हाट डू यू प्रेफर सर, वीडियो कॉल्स या फोन कॉल्स, ऑडियो कॉल्स? ऑडियो. चल मुझे पता है क्यों बोला, वो दिख रहा था वहां पे. एक्चुअली मेरे साथ क्या हुआ ना, मैं पूरे फिल्म में तो ऑब्वियसली आयुष्मान सर के साथ यू नो वी हैव एक्टिंग करे और सब कुछ कैरेक्टर के हिसाब से चल रहा था. डबिंग के टाइम पे सडनली आई हर्ड हिम यू नो टॉकिंग लाइक पूजा, और उस दिन मेरे को सच में दिल में थोड़ा सा कुछ हुआ कि यार ये आवाज कहां से लाते हैं आप. तो उन्हीं से पूछ लेते हैं आवाज कहां से लाते हैं. गिव इट अप फॉर आयुष्मान खुराना लेडीज एंड जेंटलमैन, वन मोर टाइम, द एवर सो हैंडसम आयुष्मान खुराना. वेलकम आयुष. How difficult was it? चलो अब ऐसे भी पूछ लेता हूँ आवाज में जाना, because that the modulations that एकता जी were talking about कि वो it's not easy, you know, वो आवाज को बिल्कुल change करना, सच में लड़की की आवाज लग रही है. How difficult was it? यार रेडियो का बहुत फायदा हुआ है of course, और माइक के पीछे बहुत बार गए रेडियो में और वापस डब किया अपनी आवाज को, क्योंकि नॉर्मली जब बात करते हैं तो आप वो थोड़ी सी खराश आती है मर्द वाली, लेकिन जब आप माइक के पीछे जाते हैं तो आप कैरेक्टर में जाते हैं, अंधेरे में जब डब करते हैं जस्ट फील्स बेटर एंड sound like a woman. It's fantabulous, you know, it's so miss so. So now it's over to you wonderful people. Aap log apne sawal jawab kar sakte hain, and we start with ji. Ayushman ji. Haan ji. Sat Sri Akal ji, Sat Sri Akal. First of all, congratulations to you and the team. Trailer is fantastic, and paaji to congratulations to you as well for the national award. मेरा सवाल आपसे ये है कि जिस तरीके से हमने देखा कि आप जैसे पूजा बन के आप जैसे करते हैं, मतलब कॉल वॉल, सच बताइए आपने कॉलेज के टाइम पे ऐसे प्रैंक्स किए थे? कॉलेज के टाइम में, स्कूल के टाइम में ऐसा हुआ था. कॉलेज में तो ऑफकोर्स, पर स्कूल के टाइम मुझे याद है, आई थिंक आई वॉज इन 10th एंड देयर वाज अनदर फ्रेंड ऑफ माइन हु वाज इन 9th. तो वो हम दोनों लड़की की आवाज़ से ना, जैसे अंकल ने फ़ोन उठा लिया, लड़की गर्लफ्रेंड के पापा ने उठा लिया, तो तब हम लड़की की आवाज़ से कि कैन वी जस्ट टॉक टू हर, सो और आसान हो जाता था. अनदर थिंग, जैसे एक सीन था जहाँ पे यू नो आप हैं और बाकी सब कैरेक्टर्स हैं, सब रामलीला के कॉस्ट्यूम में हैं, एंड यू एक ऐसा लग रहा है कि जैसे वो एक क्लाइमैक्स का सीन है या समथिंग वेयर यू नो द रिवीलेशन इज देयर, तो कहीं ना कहीं वो जाने भी दो यार की याद जरूर दिलाता है जो हम रामलीला के सीन की अगर बात करें. सो इज इट अ काइंड ऑफ होमाज पेड टू द आइकॉनिक सीन? Yes, I think ये राज को बताना चाहिए. I think वो क्लाइमैक्स सीन तो नहीं है, लेकिन राज यू वांट टू से समथिंग ऑन दैट? एक्चुअली जब भी हम रामलीला और उसकी बात करते हैं तो जाने भी दो यार में एक्चुअली महाभारत थी. आप अगर देखें तो, और वो महाभारत का वो जो सीन है उसको कहीं हम कंपेयर नहीं कर सकते उस सीन से. वो एक आइकॉनिक सीन है, वो ऑलरेडी हो चुका है. तो ये हमारा अपना एक अलग टेक है इस पे. तो आई होप कि जब आप देखेंगे तो आपको पता लगे. यू आर नोन एज द पंचनामा गर्ल, सो व्हाट यू वांट टू से अबाउट ड्रीम गर्ल? मतलब ये जो ड्रीम गर्ल है इसमें आप हैं, लेकिन सारा ग्लैम तो पाजी लेके जा रहे हैं. अरे 100%, बट आई थिंक कभी नहीं बोलना चाहिए ऐसे. I think even in Panchnama, when the film came, nobody expected that the girls would do that. And I think that's been what I've been doing. Ki jo tum nahi sochoge, wohi aayega. So even when the title came up, people thought I would be the dream girl first, but it's not. So I like it. I think on a larger scale, the film has to be the most important. That for me, that is the star, that is the central character. And to be a part of an amazing film is always going to be my first priority. And when I heard the narration, it was the easiest of casting I think I've ever been to. I walked into Balaji, I met Ruchika, I met them, they gave me a narration, and he really is a con artist. He can really convince you. And I heard the narration and I said, I'll do it. And Raj is like, okay, done. I said, okay, done. And Ruchika, okay, dates, done. Okay. And I was on set shooting. It was as simple as that. So, yeah, I think... that is what you're going to see in this, a completely different side.
आयुष्मान, मेरा सवाल आपसे है, जैसा कि ठीक हो, होस्ट ने जैसे आपसे सवाल किया था कि आप आपने डे वन से जो आपका करियर का ग्राफ देखें तो आपने एक्सपेरिमेंटल कैरेक्टर्स को तवज्जो दी है. हमारे जमाने में ऐसा अमोल पालेकर किया करते थे और बहुत बहुत अच्छे एक्टर रहे हैं. तो ये जो आम आदमी के डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टर्स आप प्ले करते हैं और उसको लोग पसंद भी कर रहे हैं, पर स्टारडम का जो ये मुकाम है, इसमें कभी डर लगता है कि कोई ऐसा एक्सपेरिमेंट उतना सक्सेसफुल या कामयाब ना होगा या होगा? आई थिंक इससे हिम्मत आती है आपकी. जब फिल्म सक्सेसफुल होती है आप में बोर और करेज आता है, यू बिकम मोर ब्रेव विद योर चॉइसेस. जब आपको लगता है कि आपको वैलिडेशन मिल रही है जो आपने स्क्रिप्ट चूज़ की हैं और लोगों को पसंद आ रही है, लोग रिलेट कर पा रहे हैं उससे, तो उससे आपको और हिम्मत मिलती है कि कुछ अलग करने के लिए. एंड ड्रीम गर्ल इज अगेन दैट फिल्म. और बीच बीच में आम आदमी नहीं बनना, चाहे वो आर्टिकल 15 में आम आदमी नहीं था मैं, अंधाधुन में नहीं था, इट इज़ वेरी डिफरेंट. पर हाँ, यहाँ पे एक आम आदमी है, वही हमारे देश में एक प्रथा रही है, रामलीला जब भी होती है लड़का ही सीता बनता है. तो इस बात पर हमने कभी तवज्जो दी नहीं, इट इज़ लाइक सो इम्पॉर्टेंट, क्योंकि अब वर्ल्ड ओवर ऐसा कहीं नहीं होता, इस हिंदुस्तान में होता है. तो हिंदुस्तान की कहानियाँ होती हैं जो लोग रिलेट कर पाते हैं और लोग सोचते हैं कि इसके बारे में बात क्यों की अब तक, तो वो उस तरह की मैं फिल्में करना चाहता हूँ. थैंक यू. चेक. हाय आयुष्मान, दिस साइड. फर्स्ट ऑफ ऑल अमेजिंग ट्रेलर आई शुड से. मैं इतने पंचेस थे कि मैं हंस रही थी सिर्फ. एंड कॉन्ग्रेचुलेशन फॉर द नेशनल अवार्ड. थैंक यू. एक चीज जो मैं जानना चाहूंगी, आपने रेडियो से जो मॉड्यूलेशन है वो तो कहीं ना कहीं सीखा ही, बट देन इट हैज हेल्प्ड यू. बट देन जब आप राधा सीता जैसे कैरेक्टर्स कर रहे हैं, एक बॉडी लैंग्वेज में भी चेंज आपने कहीं ना कहीं लाया होगा. किस तरीके से आपने ऑल ओवर प्रेप किया ड्रीम गर्ल के लिए? आई थिंक इट वाज ऑल इन द लाइन. जैसे आपने बोला पंचेस बहुत हैं, पंचेस राज शांडिल ने लिखे हैं और डायरेक्ट किए हैं, और पंच नामा गर्ल भी हमारे साथ है. तो पर यहां इस फिल्म के अंदर यू सी द रेलेवेंस नाउ ऑफ इट. देयर यू गो, ही डिड इट फॉर मी. But nevertheless, I think when you are actually behaving like a girl or maybe sounding like a girl, तो आप अचानक ही आपकी body language change हो जाती है. And इनकी narration जब मैंने सुनी थी, जैसा इन्होंने किया था, मैं I'm a director's actor, मुझे ऐसा लगता है मैं director को director की vision follow करता हूँ हमेशा से. And this was part of that also. At the same time, आपको एक legible, एक credible लड़की sound करना है, so that like men are also going gaga over you. So it was of course challenging for sure. Also, just one compliment. Dream girl जो है वो हेमा मालिनी जी को माना जाता है अभी भी, but then एक नई dream girl हमें industry में मिल गई है. I should say that. नहीं नहीं, वो dream girl ही हैं जो हैं, और उन्हीं को एक tribute है ये film हमारी. Thank you so much. Thank you. Ashman, here. Ashman, congrats on winning the national award. Thank you. ये तो बहुत पहले ही मिलने चाहिए आपको. लेकिन इतने सारे commercial awards जो आजकल होते हैं, you know, day by day awards का जो number से बढ़ते जा रहा है, तो वो कितना वैल्यू रखता है? आपने फिल्म फेयर है, आईफा है, स्टारडस्ट है, इतने सारे अवार्ड्स हैं, और जिनको मिलता है वो डिजर्व करते हैं आपको लगता है, जो अवार्ड्स मिलते हैं किसी भी कैटेगरी में? आई थिंक बिल्कुल डिजर्व करते हैं. अगर कमर्शियल हिंदी सिनेमा में अगर आप देखें, तो जिनकी फिल्में चल रही हैं वो किसी रीज़न से चल रही हैं, लोग उन्हें प्यार दे रहे हैं तभी चल रही हैं, नहीं तो नहीं चल सकती. और एक आर्टिस्ट एक बच्चे की तरह होता है, यू हैव दैट चाइल्ड लाइक क्वालिटी. जब भी आपको अवार्ड मिलता है यू गेट रियली एक्साइटेड. और बट नेशनल अवार्ड इज समथिंग एल्स, बिकॉज इट इज़ विद द नेशन, और उसकी अनाउंसमेंट टेलीविजन पे सबके सामने होती है. इट्स लाइक बोर्ड एग्जाम्स, लोग आपको बताते हैं आपको मिल गया अवार्ड या फिर आपके इतने नंबर आए हैं. सो इट जस्ट द सेम कॉनोटेशन, वही रेलिवेंस है. एट द सेम टाइम आई वाज शूटिंग दैट टाइम जब नेशनल अवार्ड पता लगा मुझे मिला है. एंड जब मैं शॉर्ट से वापस आए, इन लाइक 5 मिनट्स देयर 40 मिस कॉल्स. मैंने कहा क्या हो गया 10 मिनट के अंदर? तो दे वर लाइक फ्रॉम डिफरेंट नंबर्स. देन आई स्टार्टेड रीडिंग द मैसेजेस, तो पता लगा नेशनल अवार्ड मिला है. सो इट वॉज लाइक अ वियर्ड एक्साइटमेंट, क्योंकि मैं अब जाहिर भी नहीं कर पा रहा था. आई डिडंट गेट दैट मोमेंट विद माई सेल्फ, बिकॉज आई वॉज सराउंडेड विद 50 पीपल. तो बट आई एम स्टिल ट्राइंग टू जस्ट डाइजेस्ट दैट. ओके, मेरा सवाल राज शांडिल्य जो डायरेक्टर हैं, सर आपने बहुत सारी इधर आपके लेफ्ट पे, एक्चुअली आपने बहुत सारी कॉमेडी सर्कल्स के आप हमेशा ही राइटर रहे हैं, तो क्या बहुत मुश्किल था इस फिल्म के बारे में? मतलब कहाँ आप स्टक हुए, या फिर जो आपकी स्क्रिप्ट रही हैं वो कितनी इम्प्रोवाइज हुई हैं ऑन लोकेशन? कॉमेडी सर्कस हो या बाकी जितने भी शोज हो, आपने देखा होगा हम लड़कों को लड़की बनाते रहे. तो इसमें ऐसा कुछ नहीं. हाँ, अब पर्दे पर उस चीज़ को अलग तरीके से पेश करना, यू नो, वो एक चैलेंज था कि 2 घंटे की फिल्म में वो सब चीज़ें बोलना, वो सब चीज़ें कहना जो हम कहना चाहते हैं, वो बहुत डिफ़िकल्ट था. लेकिन हाँ,
अगर आपके पास एक्टर बहुत अच्छे हों तो वो ना बहुत ईजी हो जाता है हमारे लिए. तो इसलिए आयुष्मान और बाकी जितने भी लोगों ने इस फिल्म में एक्टिंग की है वो इतनी नेचुरल है कि आपको कहीं लगेगा नहीं कि हमने किसी को जबरदस्ती लड़की बनाया है, यू नो. तो वो एक चैलेंज था, लेकिन अंदर से आया, मतलब अंदर से हर एक लड़के के अंदर, आदमी के अंदर एक औरत होती है, तो वो औरत मैंने बाहर निकाल दी, बस दैट्स इट, और कुछ नहीं. रुचिका, रुचिका, हाँ जी, मेरा सवाल आपसे ये कि as a creative producer, what do you want to say? What yeah, आपको बोलना पड़ेगा. What's your take on being part of such a project, such a project जहाँ पे content is the real king and we have talents like Paji and Nusrat. What do you want to say about it? See, I believe that when we decide to make a film, in two lines we need to know what the film is all about. In two lines, when I heard what this film was about, it was different, it was fresh, it was new, and it was entertaining. And the only thing I've learned being with Ekta is that film mein teen cheezon pe chalti hai. Entertainment. बार ऐसे कई सेलेब्स होते हैं, नाम मैं नहीं लेना चाहूंगा, जो जिनको कभी फोन करो तो वो लड़कियों की आवाज में खुद ही बताते हैं कि मैं उनकी मैनेजर बोल रही हूँ और आप इस समय. कई ऐसे हैं, कभी आपके साथ ऐसा हुआ है किसी रिपोर्टर ने फोन किया हो या किसी इवेंट्स के लिए आपको क्वेरी आए हो और आपने लड़की की आवाज में बात की हो? यार अब तक तो नहीं हुआ, वैसे आगे का पता नहीं, लेकिन आई डोंट नो. और एकता, आइडिया अच्छा है वैसे यार, बट आप पकड़े जाओगे, आप पकड़े जाओगे, अब पीपल नो योर वॉइस एज अ गर्ल, बोलूंगा पूजा मैनेजर है मेरी. एकता, all right, before, I'm so sorry, I'll just come back to you. We also have the co-producer with us, Nachiket Pantvaidya. Give it up for him, ladies and gentlemen. So sorry, I'll come back to you. Welcome, welcome, Nachiket, and congratulations for this blockbuster to be. Yes, sir. Ekta, aise gabru jawan jo ki rashtriya puraskar vijeta hai, unko aapne Pooja madam dream girl banane ka socha kaise? Socha unhone, but I think Pooja rocks. I think I called her a couple of times too. Sachi? Smoochi. Can we hand over the mic over there? ये जो पूजा थी जो हम लोगों ने ट्रेलर में अभी देखा, वो बिना co-actors के इतनी उसका जो character है वो उभर कर नहीं आता. तो जो दूसरे आर्टिस्ट है, मंजोत है, आप लोग कुछ शेयर करेंगे कि किस तरह से अपने कैरेक्टर को उस तरह से किया? और एनीवन यू? हाँ जी, हाँ जी, बोलिए बोलिए. हाँ, एक बार बताएं, जो पूजा का जो कैरेक्टर है उसको एस्टैब्लिश करने में आप लोगों की भी बहुत जी पूरी टीम की मेहनत होती है हर फिल्म बनने में. और आई थिंक स्पॉट बॉय से लेकर एक स्टार कास्ट में हर एक बंदा जो वैनिटीज लेके आते हैं, जो सारी मेहनत करते हैं, उन सब की मेहनत है, नॉट इवन ओनली स्टार कास्ट. तो आई थिंक ये फिल्म जो बनी है सबके प्यार से बनी है. और आई थिंक ये जब रिलीज़ होगी 13 सितंबर को, आई थिंक एक जब भी एक फिल्म हिट होती है तो सबको फ़ायदा मिलता है उससे. तो इस फिल्म से सबको फ़ायदा मिलेगा, जिनका छोटा रोल है, जिनका बड़ा रोल है, जो बिहाइंड द कैमरा है, और जो भी जितने भी आर्टिस्ट हैं और जो जितने भी टैलेंट्स हैं, जितने भी हार्ड वर्कर्स हैं इसमें. आयुष्मान, स्ट्रेट हियर. आयुष्मान, कुड वी सी यू डू अ पूजा लाइव इन फ्रंट ऑफ अस? ओह माय गॉड, वही मैं बोल रहा हूँ. मैं कैमरा के, आई थिंक माइक के जब पीछे जाते हैं तो वो डब किया है मैंने अपनी आवाज, तो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा शायद. बट या आई शुड ट्राई, आई नीड अ डार्क रूम. आंखें बंद कर लो, मैं आप इसके पीछे जा सकते हो पोस्टर के. एक लाइन तो बोल ही दो. ओके फाइन, आई विल ट्राई, बट वो स्टूडियो में हम थोड़ा सा उसे बेटर कर देते हैं. हेलो, मैं पूजा बोल रही हूँ और तेरा को मैं होंगी तेरी. ऑलराइट, इन हिज फर्स्ट मूवी Anu sir was his partner in crime and yahan pe unse ye sab kuch chupa rahe, but unfortunately he's not here with us, he's not well. So Anu sir ke liye bhi zordar taaliyan ho jaye. Anu Kapoor sahab, come on. Anu sir and Vijay Raj sir both. Yes, Vijay Raj sir is also not here. Excuse me, here. I'm raising my hand. Ayushman Renuka from Bombay Times. First of all, congrats for your national award. Thank much you. Deserving. And Irfan once told me that, you know, when an actor has an Oscar winner in front of his name, it's a big deal for him.
Likewise, today when I read the papers, it was not just Ayushman, it was national award-winning actor Ayushman Khurrana. So tell me, what does that feel like, first of all? And I'll ask the second question after that. It's too overwhelming. It gives me heebie-jeebies, in fact. It gives me butterflies in the stomach. And I read that in the papers today. It was quite surreal. I don't know what to say, seriously. But yeah, it's a good responsibility also at the same time. But will your approach towards your work slightly change, given the kind of reputation you have earned over the years? I think it was always serious, and approach towards the work. Otherwise, not very serious as a person in real life. But towards my work, I'm really serious, and I'll always approach scripts with that mentality and sensibility. And it has worked till now. I hope it works in future as well. Ayushman, just finally, before I give the mic to someone else, about a woman, like, you know, imitating a girl's voice, or what about it fascinates you the most when you observe women around, or what is that one aspect that you thought you had to include in your imitation of a woman's voice? They are just more compassionate as gender. They are more attached, though I don't believe in generalizations. I think men and women are same when it comes to everything in life. A lot of people ask these questions, how was it working with a female director or a female producer? I think there's no difference. Till the time we just take out those generalizations in our life, it'll be fine. But otherwise, I believe there's certain generalizations still. Like, they are more compassionate, they are calmer, and that's about it. These are the qualities I imbibe while doing this character on screen. Thank you so much. Thank you. So, we'll just take one last question. Yeah? Hi, Ayushman Justin here from PTI. Hi, Justin. Ayushman, congratulations to the big... congratulations for the big national award win. Thank you. You know, usually when there is an honor as big as this, usually a lot of reflection happens when one ponders over the past where one didn't have anything at all. If you can take us through the journey before Vicky Donor, when you were still giving auditions and perhaps getting rejected for really bizarre reasons from the producers. Do you recall one of those? To begin with, I think Vicky Donor's trailer was played in this Audi, and I just walked the same aisle. So I was telling this to my manager that, you know, this is like deja vu. I hope this also gets that success. And, you know, it was a hard-earned success. I'm glad it was like baby steps towards success, not just a phenomenal rise. So it just gives me more calmer head on the shoulders. That journey was very fruitful from the theater days and radio days and then television and then films. It's hard earned, as I said, and I'm still enjoying that journey. I still have that childlike quality. I get excited when the poster or the trailer comes out, and get equally nervous when the film is about to release. And I think it's important to maintain that. That's about it. Ayushman, two questions. Badhai Ho has also won in the most entertaining film national award, and also you're sharing the award with Vicky Kaushal. So if you can share something on that. You know, he was the first one to call me when I got to know about my national award. It was very sweet of him. I also wrote one message to him that he's such a gem of a person, and I'm glad that I'm sharing this award with him. Because he's very talented, and both of us are Punjabis, and we speak to each other in Punjabi, because there are hardly any contemporaries I can talk to in my native language. So that's a lot of fun. We were together in Coffee with Karan also. We hosted a lot of award shows. So it's I have a friend in the industry, for sure. Hi, Ayushman. Ravi from ABP News. Hi, kaise hain, Ravi? Fine. How are you? Very good. आयुष्मान एक सवाल 2012 से जब आपने विकी डोनर की से शुरुआत की थी फिल्म इंडस्ट्री में हर एक एक्टर का एक ड्रीम रोल हुआ करता है या कुछ रोल्स होते हैं कि वो करना चाहते उस टाइप ट्रेलर के लिए और ऑडियंस होती है जो फिल्म को डिसाइड करती है और इसके पहले जो आपकी फिल्म आई कुछ ऑडियंसेस ने उसको जज किया और कुछ ने मेंटल कहा उसे क्या कहेंगे इस बारे में ऑडियंस की राय है क्या कर सकते हैं मेरा काम है काम करना आपका काम है जज करना I will not stop doing my job, and I'm okay for criticism. Wow. Good afternoon. Thank you, Nitinji. Sir, pleasure. Nusrat, in addition to being looking stunning, aap bahut hi achha kaam karti hain, and us bracket mein bhi hain revenue generation ke, jo ki ek landmark mana jata hai. आपकी चार पांच फिल्में भी आ रही हैं अब आने वाली हैं
आपको कभी ऐसा लगता था कि आप एक ऐसे प्रोडक्शन के साथ फिल्म करेंगे जिसका 25वां साल होगा, एक ऐसे अभिनेता के साथ जिसके राष्ट्रीय पुरस्कार, रुक जाइए मैम, अभी राष्ट्रीय पुरस्कार, ऐसे अभिनेता के साथ में जिसका राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया जा रहा होगा, एक ऐसा डायरेक्टर जिसकी पहली फिल्म होगी और इतनी अच्छी होगी, एक नए प्रोड्यूसर्स होंगे, अभिषेक होगा, राज होगा, नवजोत होंगे, सुमित सवाल पूछेंगे आपसे, आपको कभी ऐसा लगा था? कभी सोचा था? नहीं सोचा था, पर लगी थी ऐसी फीलिंग कभी? तो फर्स्ट से स्टार्ट करूं? जी जी, आई स्टार्टेड माई जर्नी विद एकता, शी प्रोड्यूस्ड LSD एंड उस वक्त वी स्टार्टेड आर जर्नीज टुगेदर बिकॉज ऑल्ट द मूवी कंपनी ऑल्ट स्टार्टेड विद LSD एंड आई थिंक सो डिड नुसरत. यस आई डिड. एंड उस वक्त नहीं सोचा था मैंने दैट आई विल बी वर्किंग विद एकता कपूर. सो यू कैन इमेजिन व्हेन आई डिडंट थिंक ऑफ इट देन इट वाज डेफिनेटली अ थॉट कि ये कैसे होगा, बट इट हैपेंड. And I'm very, very happy that I'm back and working with Ekta again after all these years. I think one of the reasons why I said yes, let's throw this man off stage, was the fact that Ekta was doing this. Sweet, so that's your first question. Now second, with him. Every single time I have met Ayushman, he has always been this very sweet, humble person. And then I see him do that on screen and I'm like, how? Like, he just transforms from every film and every character to somebody else. And you're right, somebody said ki pehle mil jana chahiye tha. I agree with that. And I remember I was sitting at an award function with him and I said, how are you not winning this award? I'm not going to name that award function. But I told him, I said, why are you not winning an award? So I'm just glad that it's happened. And he said this, that he's happier that they're baby steps and not like a, you know, chalang. And that's actually true. If you're an actor and you take baby steps, you're able to understand what you're doing right and wrong better. So the fact that he's at this gradual rise like that, I think is amazing. So that's that. I'm really, really happy to be a part of this film for with him also. Now Raj. I think when I started, even PKP was a first-time director, Dreamgirl first-time director. My third film, Hurdang, is also a first-time director. I don't think it matters, like how Ekta said that it doesn't matter when Ayushman, when she thought of Ayushman, ke he'll think of who the director is. I don't think I've ever thought of that. I think when I meet somebody and I can vibe with them creatively and we're at the same plane and mujhe story, script, or sab samajh aata hai, then I trust him with his vision and I let him do what he's doing and I know we'll get there. And well, it's proven, right? I think all my decisions so far have come pretty well, and I'm okay. So, Sumit, I think I'm good. Very intelligent. Thank you so much, sir. You say that. Shukriya. Ekta, 25 saal aapke Balaji ke. Kaise dekhti hain 25 saalon mein? Kya badlaav aaya vision mein aur aapke apne aap mein? See, I was only 5 when I started. So, at the age of 30, I have learned, I'm not going to tell you my age. I was hating putting that out that day, that 25 years of Balaji, because people would pre-calculate my age. But I've learned one thing. There is no formula to success. There is only one way to move forward, and that is conviction. Although in real life, I have a very weak gut. At work, I keep I always believe take a brave step forward and trust your gut. Everything else will follow. That's it. And 25 years, I've done just that. Nitin, ek minute. Haan, please. Ayushman, aapko leke log hamesha hi, matlab industry mein bhi aur waise bhi log asmanjas mein rehte the. Bata nahi bhai kya karega ye. Ab aapko ye rashtriya puraskar bhi mila hai. To ab sabke man mein ye duvidha hai ki ya to shayad log bhaybhit hain ya log ab zyada tight ho gaye hain. Aapko kya lagta hai? ये क्वेश्चन व्हाट्सएप कर देना मुझे, मैं फिर आंसर लेता हूँ. सर विचार तो बोलिए ना पूरे. नहीं क्या बोलूँ, मतलब मैं मुझे खुद नहीं पता आगे क्या होने वाला है, हमें किसी को नहीं पता. लेकिन हाँ, जो आगे जो लाइनअप है काफी इंटरेस्टिंग है. फिलहाल तो ड्रीम गर्ल है, विच इज लाइक वेरी वेरी इंटरेस्टिंग. बाकी अभिनेताओं के मन में क्या चल रहा होगा वो मुझे पता ही नहीं, क्या चल रहा है उनके मन में. डर गए आपको ऐसा लग रहा है? नहीं, मुझे नहीं, मैं कैसे बोलूँ उनके बिहाफ पे. मुझे नहीं लगता डरे होंगे. अब उनसे मैसेज तो आए हैं प्यार भरे, रणवीर का भी आया, राजकुमार का भी आया, सबका मैसेज आया है, एंड दे ऑल हैप्पी.
कोई डरा नहीं है. रुचिका, वी हैव सीन यू सच एन एंटरप्राइजिंग पर्सन. हमने शुरुआत से आपको देखा है. यू हैव बीन सो डायनामिक इन बिल्डिंग अप द बालाजी मोशन पिक्चर्स ब्रांड. ये जो दिमाग में चीजें आती हैं कि 5 सिटी में एक साथ ट्रेलर लॉन्च करना, ये सब आप ही करती हैं? Hi, Sumit. Thank you for this first. No, we have a very solid team, yeah, who sits and strategizes. And when I started working with Ekta, I heard she was a marketing guru. So I've only been trying to keep up with that for the last few years. This has got to do with Ruchika and Prabhat and the new marketing guru with us. So there's Urvi, Priyang, Dipesh, Lipika, Rehmat, the whole team who works relentlessly behind all of this. Sorry, we'll have to take everyone's name. They all have been a part of this team. Yeah. Thank you so much, guys. Because of your 5-city efforts, we get lovely questions like this. And thank you, Sumit. And I think I would like to take other names also. Meet Brothers. पूरी पूरी एल्बम उन्होंने की है. एंड ये आजकल रैरिटी होती है क्योंकि सब मिक्स गाने होते हैं. पूरी पूरी एल्बम इन्होंने की है, विच इज लाइक वंडरफुल. बहुत अच्छे गाने, बहुत बड़े गाने दिए उन्होंने हमें. थैंक यू सो मच. एंड अक्षत इज देयर एंड निर्माण, संकेत, एवरीबॉडी इज हियर. सब लोगों को मैं एक बार से बुलाना चाहूंगा. मेरी टीम, राइटिंग टीम, जिनकी वजह से फिल्म बनी है. अक्षत राज सलूजा, एसोसिएट प्रोड्यूसर ऑफ दिस फिल्म एंड माय को पार्टनर. जोरदार तालियां, कम ऑन पीपल. निर्माण, दीपक सिंह. निकेत पांडे, संकेत, प्रियांक, मीत भाई, आप आइए.